हेलो buddies, हर महादेव, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। सो गाइस, यस, सुबह सुबह होते ही मैंने किया लड्डू गोपाल का और सारे भगवान का पूजा। उसके बाद हम लोग लग जाते हैं दिवाली की सफाइयों में, क्योंकि आ रही है दिवाली। और इस दिवाली मेरे घर पे आ रही है काफ़ी चीज़ें, जैसे कि अब आई है वॉशिंग मशीन और इसका अनबॉक्सिंग कर रहे हैं मेरे प्यारे बड़े भैया। हम लोगों ने फटाफट से किया वॉशिंग मशीन का अनबॉक्सिंग। उसके बाद उसको किया सेटल। उसके बाद मैंने किया उसका पूजा, क्योंकि छोटा चीज़ हो या फिर बड़ा चीज़, हमारे घर पे सबसे पहले होता है उसका पूजा। उसके बाद दिवालियों के टाइम पे बहुत सारे दिए का भी काम होता है, इसलिए हम लोगों ने लिया दिया। उसके बाद हम लोगों ने खाए बिस्किट वगैरह और हम लग जाते हैं दिवाली की सफाइयों में। सो यस, टचवुड भाई, मैं जितना चीज़ें सोचती हूँ मेरे पापा हर एक चीज़ों को बहुत ही अच्छे से करते हैं।